So guys, welcome back to the new video in which we are going to talk about Reactor Tornado V5. So इस टेस्ट के लिए जो मैंने ब्लेड यूज़ किया है वो है DHS Hurricane 301X ब्लेड। तो चलिए पहले स्पॉन्सर की तरफ चलते। सो दिस प्रोडक्ट इज स्पॉन्सर्ड बाय टेबल टेनिस बाज़ार। अगर आपको टेबल टेनिस का प्रोडक्ट्स लेने हैं, फॉर एग्जांपल रबर्स, ब्लेड्स, ग्लू, क्लीनर, देन यू कैन चेक आउट टेबल टेनिस बाज़ार। यहाँ पे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं आपको अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाएंगे। मेक श्योर टू चेक देयर वेबसाइट, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। तो चलिए चलते हैं रिव्यू की तरफ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टॉप स्पिन एंड काउंटर्स के साथ। सो जब मैं टॉप स्पिन एंड काउंटर्स खेल रहा था टॉर्नेडो V5 से, मैंने ये नोटिस किया जो टॉप स्पिन एंड काउंटर्स थे वो बहुत ज़्यादा अच्छा था एज़ कम्पेयर टू हरिकेन 3। जो स्पिन है, जो कंट्रोल है एंड जो स्पीड रहेगा वो हरिकेन 3 से बेटर रहेगा। मैं ये बोलूँगा हरिकेन 3 नियो से थोड़ा कम रहेगा स्पीड, आपका स्पिन एंड कंट्रोल। सो जब मैं टॉप स्पिन मारा था मैंने ये नोटिस किया जो आपका जो आर्क रहेगा बॉल का वो रहेगा लो मिड आर्क। आपको डिपिंग इफेक्ट दिखेगा टॉप स्पिन करते टाइम, क्योंकि इसका जो टैकीनेस है वो बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करेगा आपको बॉल कंट्रोल करने के लिए, प्लस आपको बहुत ज़्यादा स्पिन जनरेट करने के लिए, जिसकी वजह से जो बॉल रहेगा उसमें डिपिंग इफेक्ट मिलेगा टॉप स्पिन करते टाइम। जो पंच इफेक्ट है इस रबर का वो भी बहुत ज़्यादा बेटर है एज़ कम्पेयर टू हरिकेन 3। मेरे को सबसे बेस्ट पार्ट ये लगा कि इसका जो कंट्रोल है वो बहुत ज़्यादा बेटर है हरिकेन 3 से। ये जो रबर है ये एकदम हाफ प्राइस में आता है हरिकेन 3 के। इफ़ यू आर इन अ बजट देन यू कैन गो विद दिस रबर, क्योंकि ये जो रबर है ये हरिकेन 3 से बेटर है। इस रबर का जो वेट है वो भी बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करता है आपका स्विंग को अच्छे से करने के लिए। इसका जो वेट है वो कम है एज़ कम्पेयर टू हरिकेन 3। जो टॉप स्पिन जा रहे थे उसमें बहुत ज़्यादा स्पिन मिल जा रहा था मेरे को, बहुत ज़्यादा कंट्रोल मिल रहा था, एंड जो पंच इफेक्ट था टॉप स्पिन करते टाइम वो भी बहुत ज़्यादा बेटर था हरिकेन 3 से। तो चलिए अब बात करते हैं लूपिंग के ऊपर। सो जब मैं लूप मार रहा था टॉर्नेडो V5 से मैंने ये नोटिस किया जो टैकीनेस है इस रबर का वो थोड़ा कम है हरिकेन 3 से, बट जो टैकीनेस रहेगा वो बेटर रहेगा लोकी रिएक्शन 1 से। सो जब मैं लूप कर रहा था मैंने ये नोटिस किया जो आपका आर्क रहेगा बॉल का वो लो मिड आर्क रहेगा, जिसकी वजह से जो आपका लूप रहेगा वो बहुत अच्छे से जाता है। आपको लूपिंग में भी डिपिंग इफेक्ट दिखेगा। प्लस मैंने ये फील किया ये जो रबर है इसका जो डुअल टाइम है वो बहुत ज़्यादा बेटर है एज़ कम्पेयर टू अदर चाइनीज़ रबर। मैं हरिकेन 3 को भी इंक्लूड कर रहा हूँ इसमें, क्योंकि उससे भी इसका डुअल टाइम बहुत ज़्यादा बेटर है। आप हर बॉल को ईजिली फील कर सकते हो इस रबर के थ्रू लूपिंग के टाइम पे एंड टॉप स्पिन के टाइम पे। सो जो लूप था वो बहुत ज़्यादा कंट्रोल था, बहुत ज़्यादा स्पिनी था एंड बहुत ज़्यादा फास्ट था एज़ कम्पेयर टू हरिकेन 3। ये जो रबर है ये हाफ प्राइस में आता है आपके हरिकेन 3 में, एंड जो ये रबर है ये बहुत ज़्यादा अच्छा है लूपिंग के लिए। मैं जब इससे लूप कर रहा था मेरे को बहुत ज़्यादा स्पिन मिल रहा था, एंड उसकी वजह से जो ओपोनेंट है वो उस पर गलतियाँ कर रहा था मेरे लूप्स पे, एंड उसकी वजह से मैं उस पर ईजिली हिटअप ले पा रहा था। जो रबर का फीडबैक है लूपिंग के टाइम पे वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। आपको अच्छा खासा पंच मिल जाएगा इस रबर के थ्रू। मैं ये बोलूँगा लोकी रिएक्शन 1 से बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा इसका पंच इफेक्ट, जो कि मैंने रिसेंटली रिव्यू किया था। उससे बहुत अच्छा पंच इफेक्ट है इस रबर का लूपिंग के टाइम पे। प्लस आपका जो टैकीनेस है वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपको बॉल को ग्रिप करने के लिए, जिससे आपका जो लूप रहेगा वो बहुत ज़्यादा अच्छे से जाता है। ये जो रबर है ये लोकी रिएक्शन 1 से भी हल्का है। आपको जैसे पता है हरिकेन 3 कंट्रोल एंड स्पिन के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है, वही इस रबर ने इसका जो कंट्रोल रहेगा, स्पीड रहेगा एंड जो स्पिन रहेगा वो बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा हरिकेन 3 से। तो चलिए अब बात करते हैं बैक हैंड टॉप स्पिन के ऊपर। सो जब मैं बैक हैंड टॉप स्पिन मार रहा था टॉर्नेडो V5 से मैंने ये नोटिस किया
इसका जो बैक हैंड पोटेंशियल है वो बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा रैक्शन 1 एंड हरिकेन 3 से। जो बैक हैंड्स थे उसमें बहुत ज़्यादा पंच इफेक्ट मिल रहा था, प्लस ये जो रबर है ये थोड़ा हल्का है एज़ कम्पेयर टू हरिकेन 3 एंड लोकी रैक्शन 1 से, जिसकी वजह से जो आपका स्विंग मूवमेंट रहेगा बैक हैंड पे वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, जिसकी वजह से जो आपका बैक हैंड टॉप स्पिन है वो बहुत ईजिली एग्जीक्यूट कर पाओगे, प्लस आपको बहुत ज़्यादा स्पिन मिलेगा वाइल बैक हैंड टॉप स्पिन। सो जो पंच इफेक्ट था बैक हैंड टॉप स्पिन के टाइम पे भी वो भी बहुत ज़्यादा बेटर था लोकी रैक्शन 1 से। इफ़ यू आर कंसिडरिंग अ चाइनीज़ रबर ऑन योर बैक हैंड देन रिएक्टर टोर्नेडो V5 विल बी ए ग्रेट चॉइस फॉर यू, क्योंकि मैंने पहले बताया था लोकी रैक्शन 1 के रिव्यू में कि वो सबसे बहुत ज़्यादा अच्छा था बैक हैंड के लिए। मैं बोलूँगा ये वाला रबर उससे भी बहुत ज़्यादा बेटर है बैक हैंड के लिए। जो बैक हैंड टॉप स्पिन थे उसमें बहुत ज़्यादा आपको कंट्रोल मिल जाएगा, बहुत ज़्यादा स्पिन मिल जाएगा एंड बहुत ज़्यादा पावर मिल जाएगा एज़ कम्पेयर टू हरिकेन 3, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा ये रबर आपका गेम को अच्छा करने के लिए। सो जो इसका टैकीनेस है वो लोकी रैक्शन 1 से थोड़ा ज़्यादा है एंड हरिकेन 3 से कम है। आपका टॉप स्पिन रहेगा उसमें भी डिपिंग इफेक्ट रहेगा बैक हैंड टॉप स्पिन के टाइम पे, प्लस आपको बहुत ज़्यादा स्पिन मिल जाएगा एज़ कम्पेयर टू हरिकेन 3। मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ ये जो रबर है ये हरिकेन 3 से बेटर है, हरिकेन 3 नियो से बेटर नहीं है। जो बैक हैंड टॉप स्पिन थे उसमें बहुत ज़्यादा पंच इफेक्ट की वजह से आपका जो शॉट्स रहेंगे बैक हैंड टॉप स्पिन के वो बहुत ज़्यादा स्पीडी वे में जाएंगे एज़ कम्पेयर टू अदर चाइनीज टैकी रबर्स। इसका जो स्पीड है वो बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट कर देती है इसको दूसरे चाइनीज टैकी रबर्स से। तो चलिए अब बात करते हैं बैक हैंड फ्लिक के ऊपर। सो जब मैं बैक हैंड फ्लिक मार रहा था टोर्नेडो V5 से मैंने ये नोटिस किया जो इसके फ्लिक्स रहेंगे वो बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा एज़ कम्पेयर टू लोकी रैक्शन 1। जो फ्लिक्स थे वो बहुत ज़्यादा इजी टू एग्जीक्यूट थे इस रबर के साथ, बिकॉज वो टैकीनेस से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। प्लस मैंने ये नोटिस किया ये और भी ज़्यादा ईजी है एज़ कम्पेयर टू लोकी रैक्शन 1। मैंने ये बताया था कि लोकी रैक्शन 1 इज़ अ ग्रेट चॉइस फॉर बैक हैंड, मैं ये बोलूँगा उससे भी बेटर है रिएक्टर टोर्नेडो V5 फॉर योर बैक हैंड, क्योंकि ये जो रबर है ये थोड़ा हल्का है एज़ कम्पेयर टू लोकी रैक्शन 1 एंड हरिकेन 3 नियो से, जिसकी वजह से जो आपका बैक हैंड का स्विंग रहेगा वो बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा। प्लस आपका जो पंच इफेक्ट है इस रबर का वो बहुत ज़्यादा आपको हेल्प कर देता है आपके बैक हैंड फ्लिक में। सो जो बैक हैंड फ्लिक थे मैंने ये नोटिस किया कि जो बैक हैंड फ्लिक्स में आपका जो डेविएटिंग इफेक्ट रहेगा बॉल का वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा एज़ कम्पेयर टू अदर चाइनीज टैकी रबर्स। जो बॉल है वो बहुत ज़्यादा डेविएट करती है आफ्टर लैंडिंग टू द टेबल, जिसकी वजह से जो ओपोनेंट है वो गलतियाँ करेगा एंड उस पर आप इजीली हिटअप ले सकते हो। जो डेविएटिंग इफेक्ट है उसकी वजह से जो ओपोनेंट है वो मिस भी कर सकता है अपना शॉट, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डेविएट होता है फ्लिक के टाइम पे। दिस इज़ बेटर देन लोकी रैक्शन 1 जिसका मैंने रिव्यू किया था रिसेंटली, उससे भी बहुत ज़्यादा बेटर फ्लिक्स है इसके। सो जो डुअल टाइम एंड जो आपका टैकीनेस रहेगा वो बहुत ज़्यादा की रोल प्ले करता है आपके फ्लिक्स के लिए इस रबर के साथ। ये रबर मैं उन लोगों को रिकमेंड करूँगा जिनको हरिकेन 3 की तरह परफॉर्मेंस चाहिए, प्लस उससे थोड़ा फास्ट रबर चाहिए, प्लस थोड़ा कंट्रोल ज़्यादा चाहिए हरिकेन 3 से, क्योंकि ये जो रबर है ये हाफ प्राइस में आता है एज़ कम्पेयर टू हरिकेन 3। तो चलिए अब बात करते हैं टच प्ले एंड सर्विसेज के ऊपर। स्टार्ट करते हैं टच प्ले के साथ। सो जब मैं टच प्ले कर रहा था टोर्नेडो V5 से मैंने ये नोटिस किया जो आपके जो पुशेस रहेंगे वो बहुत ज़्यादा कंट्रोल वे में जाएंगे, बहुत ज़्यादा स्पिनी रहेंगे एंड आपको स्पीड भी बहुत बेटर मिलेगा एज़ कम्पेयर टू लोकी रैक्शन 1 जिसका मैंने रिव्यू रिसेंटली किया था। मैंने इस रबर को अपने फोर हैंड पे भी चलाया, अपने बैक हैंड पे भी चलाया, जो रिजल्ट्स थे दोनों साइड सेम ही थे। आपके जो पुशेस रहेंगे उसमें एक लीनियर ट्रेजेक्टरी रहेगा, जिसकी वजह से जो आपका टच प्ले रहेगा वो बहुत ज़्यादा बेटर होगा। ये जो रबर है इसका जो डुअल टाइम है वो भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपके पुशेस में, क्योंकि जो पुशेस रहेंगे उसमें आपको बहुत ज़्यादा स्पिन जनरेट करने में हेल्प कर देगा आपका डुअल टाइम, एंड जो टैकीनेस है वो भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर देगा। तो चलिए अब बात करते हैं सर्विसेज के ऊपर। सो जब मैं सर्विसेज कर रहा था टोर्नेडो V5 से मैंने ये नोटिस किया जो सर्व्स थे वो बहुत ज़्यादा स्पिनी थे एज़ कम्पेयर टू हरिकेन 3। आपका जो स्पीड रहेगा सर्विसेज के टाइम पे वो भी बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा हरिकेन 3 से। मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ, मैं इसको कंपेयर कर रहा हूँ हरिकेन 3 से, हरिकेन 3 नियो से नहीं, क्योंकि हरिकेन 3 नियो इससे फास्टर है एंड इससे ज़्यादा स्पिनियर भी है।
जो स्पिन थे वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव थे ओपोनेंट को हिंडर करने के लिए, जिसकी वजह से वो एरर्स कर रहा था एंड उस पर आप इजीली हिट अप ले पाओगे। मैं यही बोलूँगा ये जो रबर है ये बैक हैंड के लिए भी अच्छा है, फोर हैंड के लिए भी अच्छा है। अगर आप हरिकेन 3 से बेटर रबर चाह रहे हो अपने लिए देन टॉर्नेडो V5 विल बी अ ग्रेट चॉइस फॉर यू, क्योंकि ये हाफ प्राइस में आता है हरिकेन 3 के एंड उससे बेटर है। तो चलिए अब बात करते हैं प्रोज एंड कॉन्स के ऊपर। प्रोज: स्पिन, स्पीड एंड कंट्रोल इज बेटर देन हरिकेन 3। लो मिड आर्क टॉप स्पिन्स, better punch effect than Hurricane 3. Dwell time is better than other Chinese tacky rubbers. Durable rubber. Comes at the half price of Hurricane 3. Cons: slower than Hurricane 3 Neo. Less spin than Hurricane 3 Neo. Tackiness is less than Hurricane 3 and Hurricane 3 Neo.